Hello students, good morning to all. Hope you all are fine. Welcome to English class. Myself Rakhi, your English teacher. Today we are going to start chapter number 8, Laughing Song. Laughing Song is basically a poem written by William Blake. Before I start the reading of this poem, tell me first, have you ever gone for a picnic? Yes, tell me, have you ever gone? I'm sure you must have gone for picnic. और जिस जगह आप पिकनिक मनाने गए होंगे वो जगह बहुत ही ब्यूटीफुल होगी. Now in this poem, poet gives the description of beautiful things of nature. Now there are 3 stanzas in this poem, so we will take all the stanzas one by one. So let's read the first stanza. When the green woods laugh with the voice of joy, and the dimpling stream runs laughing by. When the air does laugh with our merry wit, and the green hill laughs with the noise of it. Now beta first line you can see, when the green woods laugh with the voice of joy. Now here green woods का meaning है forest, jungle. Laugh with the voice of joy. It means जब हवा चलती है और जब हवा पेड़ों के पत्तों से होकर गुज़रती है तब ऐसा लगता है जैसे जंगल खुशी से हंस रहा है. ये पोइट जो है अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस कर रहा है नेचर को लेके. नेक्स्ट लाइन, एंड द डिम्पलिंग स्ट्रीम रन्स लाफिंग बाय. ना बेटा डिम्पलिंग स्ट्रीम्स का मतलब है छोटी सी नदी जिसमें छोटी छोटी लहरें उठती हैं. ऐसा लगता है जैसे छोटी नदी जिसमें छोटी छोटी लहरें उठ रही हैं वह हंसते हुए बह रही है. नदी में जो लहरों की आवाज़ आती है उसे पोइट ने हंसी का नाम दिया है. ओके, एंड द डिम्पलिंग स्ट्रीम्स रन्स लाफिंग बाय. व्हेन द एयर डज लाफ विद अ मैरी विट. नाउ हेयर पोइट सेज जो लोग फॉरेस्ट में पिकनिक मनाने आते हैं, यहाँ फ़न करने आते हैं, उनका मज़ा देखकर हवा भी हंसने लगती है. विट का मतलब होता है फ़न करना, मज़ा करना. एंड द ग्रीन हिल्स laughs with the noise of it. Now at the green hill laughs with the noise of it means, और ये शोर सुनकर, जो हंसी की आवाज़ें हैं उनका शोर सुनकर जो हरे भरे पहाड़ हैं वो भी ऐसा लगता है जैसे हंस रहे हैं. अब बेटा आपको पता है कि पहाड़ हंसते तो नहीं हैं, पर जब कोई फॉरेस्ट में जाकर हंसेगा तो उसकी आवाज़ जो है वो दूर दूर तक गूंजेगी. तो उस गूंजती हुई आवाज़ को यहाँ पे पोइट ने हंसी में कन्वर्ट कर दिया है. इसीलिए पोइट ने कहा है ग्रीन हिल लाफ्स. राइट, नाउ लेट्स टेक द नेक्स्ट स्टेंजा. द मीडोज़ लाफ विद लाइवली ग्रीन. बेटा मीडोज़ मीन्स खेत. मीडोज़ होते हैं खेत. नाउ हेयर पोइट सेज जो मीडोज़ हैं, जो खेत हैं, वो हंसते हुए नज़र आ रहे हैं. क्यों हंसते हुए नज़र आ रहे हैं? बिकॉज ऑफ देयर ग्रीन कलर. क्योंकि आपको पता है जो खेत होते हैं वो ग्रीन कलर के होते हैं, तो ऐसा लगता है जैसे हरे भरे खेत हंस रहे हैं. राइट, एंड द ग्रास हॉपर लाफ्स इन द मैरी सीन. और ये सब खुशी के दृश्य देखकर ग्रास हॉपर भी हंस रहा है. मीन्स ग्रास हॉपर भी अपनी आवाज़ निकाल रहा है. व्हेन मैरी एंड सुसैन एंड एमिली with their sweet round mouths sing ha ha he. In these lines poet says जब मैरी, सुसैन और एमिली जो फॉरेस्ट में फ़न कर रही हैं 3 गर्ल्स अपने गोल मुंह से मीठी आवाज़ में गाना गाती हैं हा हा ही, तो ये सब चीज़ें नेचर का साथ दे रही हैं, नेचर को और ब्यूटीफुल बना रही हैं. राइट, नाउ लेट्स रीड द लास्ट स्टैंजा ऑफ दिस पोएम. When the painted birds laugh in the shade, where our table with cherries and nuts is spread, come live and be merry, and join with me to sing the sweet chorus of ha ha he. Now here poet says कि जहाँ हमारा टेबल जिस पर चेरीज़ और नट्स रखे होते हैं उसी के पास रंग बिरंगे पक्षी पेड़ों की छाँव में हंसते हैं. उनकी खुशी जो है वो उनकी आवाज़ से पता लगती है. बर्ड्स की जो चिरपिंग की आवाज़ होती है उनकी आवाज़ से ऐसा लगता है जैसे वो हंस रहे हैं. कम लिव एंड बी मैरी एंड जॉइन विद मी टू सिंग द स्वीट कोरस ऑफ हा हा ही. ना बेटा स्वीट कोरस होता है गाना जिसके बीच से हम कुछ लाइंस उठा के उनको बार बार रिपीट करते हैं.
तो नाउ हेयर पोइट सेज कम जॉइन मी, आओ और मुझे ज्वाइन करो, और हम सब मिलकर खुशी से मीठी आवाज़ में कोरस गाए हा हा ही। Now that is all about this poem. Now beta you can see in this poem poet describes the joy of nature. हम लोग नेचर को कोई हार्म किए बिना उसके साथ फन कर सकते हैं, अपनी लाइफ को इंजॉयबल बना सकते हैं। So in the end I would like to say that we should not harm nature, we should take care of it. Thank you. Now let's take the word meaning of this chapter. First word is dimpling. Dimpling means small waves on the surface of the stream. बेटा मैंने आपको रीडिंग के टाइम भी बताया था कि डिम्पलिंग मतलब होता है जो स्ट्रीम मतलब नदी, छोटी नदी, उसके ऊपर जो स्मॉल वेव्स, छोटी छोटी लहरें जो उठती हैं उसके सरफेस पे। नेक्स्ट इज़ मैरी. मैरी मीन्स हैप्पी एंड चेयरफुल. हैप्पी मतलब खुश और चेयरफुल मतलब भी खुश होना होता है. नंबर 3 इज़ विट. विट मतलब फन करना, मज़ा करना. नंबर 4 इज़ मिडोज़. मिडोज़ होते हैं फील्ड्स, जिन्हें हम हिंदी में खेत कहते हैं. एंड नंबर 4 इज़ कोरस. कोरस मीन्स द पार्ट ऑफ अ सॉन्ग दैट इज़ रिपीटेड. गाने का वो हिस्सा जिसे बार बार रिपीट किया जा सकता है, बार बार गाया जा सकता है. ओके बेटा, सो दैट इज़ ऑल फॉर टुडे. होमवर्क फॉर यू इज़ रीड दिस पोइम and write down word meaning of this chapter. Good day, goodbye.